भाई साहब मौसम घना खराब हो गया भाई। दिल्ली गए हालत है। 1 घंटा रोड बंद कर रखा था सापसी करिए एक लाइन चलो लाग के गूगल चलते पर नीचे का वो चलना है भाई। ज़्यादा दिक्कत है मौसम में है तो जन्नत कती जन्नत असली की जन्नत है। व्हीकल के लिए अच्छी बात नहीं है। व्हीकल के लिए जन्नत नहीं है ये। व्हीकल के लिए पंजाब ये बड़ा ही ख़राब समय है क्योंकि रोड पर पड़ा है टायर हैं सब स्लो चल रहे हैं इवन मी। तो भाई बच कर रहो। सब का बर्फ हो रही थी देख लियो भाई बर्फ कितनी के देखोगे थोड़ा पार्ट यार्ड है तो बर्फ का है। आपा तो भाई हीटर चला के बैठे हैं ट्रक में अपने किसी किसी करवा को चल रहे हैं अपने सब जुगाड़ गर्म सोते के। और 70 माइल साथ दे रहा। मौसम कह रहा है तो रुक नहीं सकता। तो भाई जन्नत दिखाऊं था दूसरा कश्मीर है। डबल रोड हैं 2 ट्रेन है 2 ट्रेन है अरे चीज़ा का चल रही हैं 2 ट्रेन है 2 ट्रेन है। भाई यो तारा भाई साढ़ है यो बज रहा था खराब मौसम में मज़े हो रहे थे। ठीक है मज़े भी आ रहे हैं मज़े भी नहीं आ रहे। ऐसा ही है वो सब बात जो होना था सुबह सब कुछ ठीक था उसके बाद धीरे धीरे गड़बड़ाता है मौसम अब ज़्यादा ख़राब होता है। तो भाई लद्दा पड़ा है सब कुछ बर्फ तो ज़्यादा बर्फ पड़ गई यार इतनी तो नहीं पड़ती थी यार इतनी पक्की बर्फ हमारा टायर चला देते हैं बात दो चीज़ें कर रहे हैं। ट्रेन भी रोड है कदे नहीं सोचो दिखा दी ले जाके ये रोड हट गए डबल रोड है यो तुम सोचो कि सिंगल है वहाँ जाने का ना तो जाने का सर वहाँ का है। चाड़ा पाट रहा भाई चाड़े तो भी बड़ा को चाड़ा होता होगा वो पाट रहा है। -20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जा रहा है भाई सब स्लो चल रहे हैं। देखो ये है यहाँ बड़ा है खराबी हमारी पता नहीं कर रहा कि 24 घंटे में भारी बर्फबारी होनी है मैंने तो लेकर जाना हाटे तक इतनी जल्दी होगा। कैसे कॉमन चलेगा
जगह पर मिलते हैं, मौसम ज़्यादा ख़राब हो गया।